what you doing? So we are back with another challenge. ice eating challenge. Yay! देखते हैं तो ये हमने 2 बोल लिए। इक्वल क्वांटिटी में आइस है। ये फ्लेवर्ड आइस है और ये प्लेन आइस है। इसके हमने छोटे छोटे बॉल्स बना लिए। इसका चैलेंज हमारा ये है कि 2-3 मिनट में ये सबसे ज्यादा कौन आइस खा सकता है। मैं ही खाऊंगी ऑब्वियसली। नो मैं मैं जीतूंगी क्योंकि हम दोनों आइस लवर है बहुत ज्यादा बचपन से ही। Seriously. तो देखते हैं कि कौन इसको करता है। तो स्टार्ट करते हैं। Okay, then. 1 2 3 Heaven. चीटिंग है। कोई चीटिंग नहीं है। वो क्या है? ये मेरे में ज्यादा है। कोई क्या? ऐसा बना है ना? खा ले। मैं तो करी चीटिंग। कुछ था वहाँ पे। कुछ नहीं था। Oh my God! फ्लेवर्ड वाली बहुत टेस्टी है। अच्छा खत्म होगी। ऐसे नहीं ये चीटिंग गई। ये चीटिंग गई। मैं तो नीचे रख रही हूँ। टाइम अप। तो ये चीटिंग है। ये चीटिंग दिखाई दे रहा है। मैंने ज्यादा खाई है। कोई चीटर वीटर नहीं है। देखो मैंने ज्यादा खा ली है तो मैं इसकी विनर हूँ। आप आइस लवर नहीं है, मैं हूँ। मेरा चैनल है, मुझे जीतना चाहिए। ये कोई जरूरी नहीं है। तुम्हारा चैनल आधी मेल्ट हो गई थी इसमें। ये कोई चीटिंग है। बैठ नहीं हुई है। देखो अब बॉल्स को देख लो ना। जनता के पास सबूत है। मेरे में डाली गई थी एक्स्ट्रा जब मुझे कहा था कि चिड़िया है। ये चीटिंग थी। कोई चीटिंग नहीं थी। क्लियरली साफ दिखाई दे रहा है। मेरा बड़ा बोले उसके बावजूद भी मैंने कितना खाया और ये वही की हुई है। लूजर। चैनल वैनल में कोई जीतते तो है नहीं। Anyways, बहुत मजा आया। इसी तरह और चैलेंजेस हम लेकर आएंगे और अगर आपको कोई आइडियाज हो तो प्लीज कमेंट में लिखिएगा और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Please, प्लीज प्लीज लाइक प्लीज। कीजिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो। और शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। और अगर आप एक आइस ईटर हैं तो प्लीज इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। शायद मैं आगे की वीडियो वहां कंटिन्यू करूंगी बुमरैंग के साथ। तो ओके देन बाय बाय। स्टार्ट हो गया क्या? ठंडी है बहुत। मैं खिलाऊं तेरे को? ये चल छोड़। अरे मैं अपने क्यों दूं? अभी जब मैं दे रही थी तो बुरा लग रहा था। एक्टिविटी। क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? नहीं है, च्यवनप्राश है। सच में बराबर लिए।